स्वागत है आपका हमारे न्यू यूट्यूब चैनल पे। यह इस चैनल की फर्स्ट वीडियो है। आज की वीडियो में हम मिनी सिटी पर काम स्टार्ट करने वाले हैं, जहां पर हमने मिनी सिटी तैयार करनी है। सबसे पहले उस जगह का मैप तैयार किया जाएगा, कहां पर बिल्डिंग्स बनाई जाएंगी, कहां पर पेट्रोल पंप होगा या एजेंसीज वगैरह होंगी, सब पहले मैप पर ड्रॉ किया जाएगा। उसके बाद आपको अलग अलग वीडियो में देखने को मिलेगा कहां पर क्या बन रहा है। और आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं जॉन डियर ट्रैक्टर की एजेंसी को बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे छोटे साइज की ईंटें, जो कि हमने फैक्ट्री से ऑर्डर कर दी हैं। और ईंटों को लाने के लिए हम आरसी ट्रैक्टर्स का इस्तेमाल करेंगे। और आगे आने वाली वीडियो में इस सिटी को डेवलप करने के लिए, बनाने के लिए जितना हो सके हम, हमारे पास जितने इम्प्लीमेंट्स हैं, आरसी ट्रैक्टर्स हैं, आरसी ट्रक्स हैं, हम सभी का इसी में इस्तेमाल करेंगे। रोकी